हेलो फ्रेंड, आज मैं दिखाऊंगा इस वीडियो में 6283 नंबर का आईसी ऑडियो बोर्ड टीवी में कैसे लगाते हैं। तो फ्रेंड पहले ये जान लेते हैं इसको लगाने का क्यों ज़रूरत होता है। तो फ्रेंड इसको लगाने का ज़रूरत है इसीलिए कभी कभी साउंड सेक्शन में ऐसा प्रॉब्लम हो जाता है, क्रिटिकल प्रॉब्लम, जब साउंड आईसी चेंज करने से भी ठीक नहीं होता है। बहुत सारे ऐसा प्रॉब्लम होता है क्रिटिकल। तो हमें इसको ठीक करने के लिए साउंड सेक्शन में ये जो साउंड बोर्ड है, ऑडियो बोर्ड, इसको लगाना बहुत ज़रूरी होता है। और इसकी मदद से हम साउंड सेक्शन का प्रॉब्लम बहुत आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। तो फ्रेंड इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए जो ऑडियो साउंड बोर्ड हमें ज़रूरत है उसका नंबर, आईसी का नंबर है 6283 नंबर का है आईसी नंबर। और आप देख सकते हैं ये है वो ऑडियो सर्किट बोर्ड न्यू। और ये जो सर्किट बोर्ड आपको दुकान में बहुत ही आसानी से मिल जाएगा, बहुत ही अवेलेबल है। और आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छी क्वालिटी बोर्ड है और इसका साउंड क्वालिटी भी बहुत ही अच्छा है, जो टीवी में बहुत ही अच्छा काम करते हैं। और ये जो सर्किट बोर्ड है ये आपको मार्केट में बहुत ही कम प्राइस में मिल जाएगा, 35 रुपीज़ से लेकर 45 रुपीज़ के आसपास आपको मिल जाएगा। तो फ्रेंड ये जो सर्किट बोर्ड है ये 12 वोल्ट सप्लाई से काम करेगा। यहाँ पर देख सकते हैं 12 वोल्ट सप्लाई यहाँ पर लिखा है, इस सप्लाई से काम करेगा। और यहाँ पर 2 स्पीकर आउटपुट है और यहाँ पर 2 ऑडियो इनपुट है। और इसका कनेक्शन करना बहुत ही आसान है। तो फ्रेंड ऐसे इसको कनेक्शन कर लेते हैं, चलिए। तो पहले इसका सप्लाई देने का वायर कनेक्शन करूँगा। यहाँ पर ग्राउंड कनेक्शन और यहाँ पर 12 वोल्ट प्लस सप्लाई और यहाँ पर स्पीकर आउटपुट का कनेक्शन है, ऑडियो आउटपुट। और यहाँ पर ऑडियो इनपुट का कनेक्शन। तो फ्रेंड यहाँ पर 2 आउटपुट और 2 इनपुट का कनेक्शन है। मैं सिर्फ यहाँ पर एक ही इनपुट और एक आउटपुट का कनेक्शन करूँगा। तो फ्रेंड आप चाहे तो 2 कनेक्शन कर सकते हैं, लेकिन यहाँ इस सर्किट में 1 कनेक्शन से काम चलेगा, इसलिए मैं एक ही कनेक्शन किया। और आप देख सकते हैं टीवी का साउंड सेक्शन यहाँ पे है और ये जो स्पीकर का कनेक्शन है यहाँ पे, यहाँ से ऑडियो आउट होता है। ये जो कैपेसिटर है इससे ऑडियो आउट होता है। एंड इस साउंड बोर्ड को लगाने के लिए हमें सबसे पहले जो साउंड सेक्शन का सप्लाई वोल्टेज है 12 वोल्ट, इसको ढूंढना होगा। तो आप देख सकते हैं ये जो साउंड आईसी है इसको सप्लाई मिलता है यहाँ से SMP ट्रांसफार्मर से 12 वोल्ट सप्लाई। ये जो एक रेजिस्टेंस है इसकी मदद से यहाँ से यहाँ आता है। और इसके बाद ये जो साउंड आईसी का सप्लाई है यहाँ पर मिलता है इसको। ये जो साउंड आईसी है इसको सप्लाई मिलता है। तो हमें यही सप्लाई वोल्टेज लेना होगा यहाँ से 12 वोल्ट। तो आप चाहे तो वोल्टेज मीटर से चेक करके देख सकते हैं। और न्यू ऑडियो बोर्ड को सप्लाई देने के लिए जो साउंड सेक्शन का सप्लाई वोल्टेज है 12 वोल्ट, यहाँ से हमें लेना होगा। इसी सप्लाई से हमारा ऑडियो बोर्ड काम करेगा। और उसके बाद यहाँ से जो ऑडियो आउट होता है पुराना आईसी से, इस कैपेसिटर को निकालना होगा, क्योंकि वो नया वाला जो ऑडियो बोर्ड है उसमें इस कैपेसिटर है, इसीलिए हमें ऐसे इसको निकालना होगा। इसलिए मैंने बहुत आसानी से इसका कनेक्शन कर पाऊँगी। इसका जो कनेक्शन पॉइंट है यहाँ पे, ये जो कैपेसिटर है यहाँ पे करना होगा कनेक्शन। तो फ्रेंड साउंड आईसी सेक्शन का जो पुराना साउंड आईसी है वो आप चाहे तो निकाल सकते हैं और ना निकाले तो कोई बात नहीं है। और उसके बाद हमें ऑडियो आउट, यहाँ पर जो ऑडियो आउटपुट का जो कनेक्शन है, तो अब जैसे स्पीकर का, तो हमें यहाँ पर इसको सोल्डरिंग करना होगा ऐसे। तो फ्रेंड ये जो कनेक्शन है ऑडियो आउटपुट का, ये जो स्पीकर के लिए स्पीकर का कनेक्शन है। तो फ्रेंड यहाँ पर यही तीनों कनेक्शन ही होगा साउंड सेक्शन में स्पीकर के लिए बस। और हमें और एक कनेक्शन करना होगा जो ऑडियो इन होगा, जहाँ पर हम ऑडियो इन करते हैं, यहाँ पर है। तो आप देख सकते हैं ये ऑडियो इन करने का जो कनेक्शन है यहाँ पे, तो आप देख सकते हैं ऑडियो इन लिखा है, इसको हम यहाँ पर कनेक्शन करना होगा।
जहाँ पे ऑडियो इन होता है, ऐसे। तो फ्रेंड हमें जो कनेक्शन करना है सब कुछ कंप्लीट हो गया। अब हम इसे टेस्ट कर सकते टीवी ऑन करके। तो चलिए इसको टेस्ट करते हैं टीवी ऑन करके। तो उससे पहले जो ऑडियो बोर्ड है इसको, जो ग्राउंड है, इसके साथ हमें इस तरह से टाइट करना है स्क्रू से। और अब मैं इसको टेस्ट करूँगा। यहाँ पर वीडियो इन है और यहाँ पर ऑडियो इन करूँगा। और चलिए अब मैं टीवी का पावर ऑन करते हैं। और आप देख सकते हैं टीवी ऑन हो गया और उसका साउंड भी हो रहा है, बहुत ही अच्छी क्वालिटी। तो फ्रेंड इसको लगाने के बाद यदि बहुत ज़्यादा साउंड आता है तो आपको इसके लिए एक उपाय है। तो आप इसको एक रेजिस्टेंस लगाना होगा 10 के। आप देख सकते हैं इसको इससे लगाए। तो इसको ऑडियो इन जहाँ पे होता है यहाँ पे आपको लगाना होगा, ऐसे ऐसे पहले इसको यहाँ पर लगाना होगा। और उसके बाद ऑडियो इन का जो कनेक्शन वायर है इसको यहाँ पर लगाना होगा। तो आपका जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगा। थैंक यू दोस्तों मेरा वीडियो देखने के लिए। और अच्छा लगे तो लाइक कीजिए और मेरा चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि इस तरह वीडियो मैं हर तरह लाता रहता हूँ।